दोस्तों कॉलोनी में जो है वो 7-8 बच्चे और नीचे आ गए मटकियों से। मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। एक बच्चा जो है वो दोस्तों इस कोने पर है, ये ब्लू वाला ये नीचे आया है और वो वाला नीचे आ गया है। और इधर जो है 3-4 हैं जो एक साथ हुए हैं, ये नीचे आ गए। और इस तरफ देखें तो ये 2 बच्चे भी नीचे उतर गए, इनके जो है वो पर वगैरह पूरे आ गए। इसमें से जो है वो 2-3 जो है वो ऊपर भी डंडियों में बैठे हुए हैं, जैसे कि एक उसमें ऊपर बैठा है, वो मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। ये वाला बच्चा अभी छोटा है और ये मटकी से जो है वो कल निकला था और अब जो डंडी के ऊपर बैठ गए। तो इसी तरीके से बच्चे जो हैं वो ऊपर भी उड़ने लग गए, डंडियों में बैठने लग गए। इंशाल्लाह 2-3 दिन के अंदर इनको भी मैं अलग कर दूंगा। जैसे मैंने आपको वीडियो बनाई थी 1-2 दिन पहले कि इसमें जो है वो 7 बच्चे मैंने अलग किए थे जो बड़े हो गए थे, नीचे उतर गए थे मटकियों से, और उनको जो है वो मैंने केज में डाल दिया था ऊपर। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों बच्चे जो हैं वो ये रहे, ये जो मैंने अलग किए थे, ये आप देख सकते हैं। तो टोटल जो है वो दोस्तों 7 बच्चे मैंने अलग किए थे, वो इसमें है बिल्कुल सेट हो गए। तो इंशाल्लाह दोस्तों 1-8 दिन में जो है ये जो इसमें बाकी बच्चे जो नीचे आ गए उनको भी जो है मैं अलग से जो है इसी में डाल दूंगा। वो उसकी भी मैं वीडियो बनाऊंगा, आप लोगों से शेयर करूंगा। उसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया था, जब मेरे पास 15-20 बच्चे जो जमा हो जाएंगे उनको जो है बड़ी जगह में डालूंगा। और बस में डाल सकता हूँ मैं, क्योंकि ये खाली पड़ा हुआ है और इसके नीचे वाला दोनों खाने खाली हैं, तो इसमें जो है मैं डाल सकता हूँ, ताकि जो है वो इसमें फ्लाई वगैरह भी करेंगे तो बड़ी जगह होगी, तो आराम से ये लोग उड़ भी सकेंगे। और इसके अलावा दोस्तों बस यही आप लोग को बताना था कि कुछ बच्चे जो है वो और नीचे आ गए। तो ओके दोस्तों, वीडियो ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।